अफगानिस्तान में भूमिकंप 1100 छुईला मृत्यु संख्या भूकंप 1100 मृत और 3500 रु अधिक आहत गतकाल जारी रही रेस्क्यू ऑपरेशन वर्षा और भूस्खलन बाधक साजिश उद्धार कार्य एनसीएस नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी अनुଯାयी भूकंपर तीव्रता रेक्टर स्केल 6.0 रही प्रभावित अंचल गुड़िक उद्धार कार्य जारी रही भूकंपर केन्द्रस्थल 8-10 किमी गभीरता जमापड़ी भूकंप झटका अफगानिस्तान विशाल अंचल समेत पाकिस्तान और उत्तर भारत पर्यंत व्यापी एनसीआर और अन्य सहर गुड़िक भूकंपर झटका अनुभूत होती प्रथम 6.0 तीव्रतार भूकंप होगा पछकु पछ 4 थर अर्थात 4.7 4.3 5.0 और 5.0 तीव्रतार भूकंप अनुभूत होती भूकंपर कुनार प्रदेश 3टी गाँ संपूर्ण माटी मिसी जाइछि।